Welcome to our new video. It's been a long time we haven't posted our new video. So ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠੇ ਨੇ Dimple ji, who age is 45 years old. She's having a backache, radiating pain ਆਂਦੀ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ front ਦੇ ਵਿੱਚ, that means abdominal pain ਆਂਦੀ ਸੀ. We have gone through a certain kind of a test for the clarification for the rule out principle. She's having nothing in her abdomen. So we clearly find through certain manual tests and physiotherapy tests that it's basically from the backache. From the back she is having the radiating pain. आज वो इन्होंने पूछते हैं कि किस तरह आई सी इस वेले किद्दां दा फील कर रहे हैं ते प्लस जो भी इन्होंने पर्सनल रिव्यूज़ होंगे. वेलकम डिम्पल जी, दसो सानू तुहाडा की हाल चाल इस वेले? सर बहुत ज़्यादा बैठ फील कर रही हूँ, कोई मतलब रिलैक्स है, रूटीन जो मैंने कोई प्रॉब्लम नहीं है. That's really nice. ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਆਏ ਸੀ, मतलब किस हालत ਚ ਆਏ जिस ਸੀ? टाइम आई सी मैं बहुत दर्द सी, बहुत ज़्यादा पेन सी, बैक हो के फ्रंट ते आंदी सी, सारे मेरा कुछ खान ते बिल्कुल नहीं सी. इस वेले हम खा पी रहे हो? हाँ जी, हाँ जी. That is very nice. बैठ ठीक हो जाती है, बहुत बढ़िया. तो लग रही है हर चीज़. That's really nice. और ਤੁਹਾਨੂੰ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਕਹਿਣਾ, ਕੁਝ ਰਿਵਿਊਜ਼ ਦੇਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆਂਦੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਨੇਚਰ ਬਾਈ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਹੈਂਡਲ ਕਰਦੇ ਹੋ ਔਰ ਲੜਕੀਆਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦੀਆਂ ਔਰ ਨਾਲ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਵੀ ਕਹੋ ਉਸ ਟਾਈਮ ਜੋ ਚੀਜ਼ ਕਰਨ ਨੂੰ ਕਹੋ ਉਸ ਟਾਈਮ ਕਰਦੀਆਂ. That's really nice. ਬਹੁਤ ਨਾਈਸ ਹੈ ਸਭ. ਮੈਨੂੰ ਮੈਂ ਈਵਨ ਕਿ ਮੈਂ ਹੋਰ ਵੀ Persons will recommend हाँ जी, that. recommend Thank कर you रही so much for the recommendations, for the beautiful testimonial. यही मैं अपने दर्शकों को कहना चाहूँगा कि प्रॉब्लम वीडियो बनाने का एक और मकसद है, ए वेरी स्पेशल है कि इट्स टू इन्फॉर्म द पीपल कि समटाइम्स व्हाट हैपन्स कि बैक पेन दे साइड मसल्स ओब्लिक मसल्स होंगे या रेक्टस मसल्स कुछ इदा दे होर भी मसल्स होंगे जिन्हां दी टाइटनेस के कारण या ड्यू टू सम अदर इशूज़ या डिस्क प्रॉब्लम के कारण हो सकता है, मे बी वेरियस अदर थिंग्स. आई एम जस्ट गिविंग द एग्जांपल. प्रॉब्लम फ्रंट पे आ सकती है. सो दैट डजंट मीन इफ़ यू आर हैविंग अ पेन इन द अब्डोमेन एंड कोई भी डॉक्टर गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट या कोई भी XYZ पर्सन नहीं प्रॉब्लम पढ़ पा रहा है और सारी रिपोर्ट्स नॉर्मल आ रही हैं, फिर भी आपको अब्डोमिनल पेन नहीं जा रही है, मैं ये कहना चाहूँगा अपनी वीडियो के द्वारा कि गो फॉर द स्पाइन स्पेशलिस्ट पर्सन. उन्होंने अपनी पिठ दिखाओ, नहीं तो साढ़े कोल आओ, असीं एक बारी तुहानूं असैस करांगे. हो सकता है तुहाडी पेट दी वीक पिठ के कारण आंदी होवे, इट्स नॉट अ बिग डील. सो साढ़े में सारे इसी तरह प्यार देंदे रहो, सानूं सपोर्ट करते रहो. कीप ऑन सब्सक्राइबिंग, कीप लविंग अस. थैंक यू.